आज हम सिखाने जा रहे हैं कैपकट में स्मूथ ट्रांजैक्शन। आपको गाइज अपना वीडियो ले लेना है कैपकट ऐप में। सॉन्ग पर जाकर ऑटो बीट करके बीट के अकॉर्डिंग क्लिप्स को सेट कर लेना है। ऐसे ही सभी क्लिप्स को बीट के अकॉर्डिंग सेट कर लेना है और फिर एक्स्ट्रा सॉन्ग को रिमूव कर देना है। मेन वीडियो में जाकर एक की फ्रेम ऐड करें और एक लास्ट में भी की फ्रेम ऐड करें। ऐसे ही सभी वीडियो में की फ्रेम ऐड कर दें। फिर लास्ट में जो की फ्रेम लगाई है उसी में सभी वीडियो को ऐसे जूम कर ले और सेंटर में ले लें। फिर ग्राफ में जाकर मेरे जैसा सेम ग्राफ क्रिएट की और यही ग्राफ सभी क्लिप्स में ऐड कर दीजिए। फिर कोई भी आपके अकॉर्डिंग एनिमेशन लगाना हो तो एक्स्ट्रा आप अपने हिसाब से डाल दीजिए।